सारी मैं यहाँ पे रख देता हूँ। अरे चिंकी की अम्मा चॉकलेट है क्या? अरे मोरी मैया नीचे गिरा है। अरे क्या हुआ बेटा, नीचे क्यों चले गए? कुछ नहीं आंटी, मेरे को लग चुका है। चलो ये जल्दी जल्दी टॉफी सारा उठा लेती हूँ, पैसे भी चोरी कर लेती हूँ और जेब में भर लेती हूँ, किसी को क्या पता चलेगा। अरे ये तो बहुत टेस्टी लग रहा है, चलो इसको जरा तोड़ लेती हूँ। ये तो खाने में भी बहुत टेस्टी है। वाह, ये गंदा क्यों लग रहा है? अरे बेटा क्या हुआ, कब से हो नीचे? ऊपर आओ, क्या कर रही हो? अरे माँ क्या था उस कैंडी में? अरे कुछ नहीं, वो तो कैंडी खराब हो गई थी इसलिए नीचे फेंक दी। अरे ये तो मैंने खा ली, तुमने बताया क्यों नहीं? अरे ये नया वाला चॉकलेट खा लो, इससे तुम्हारा पेट साफ होगा। ये वाला टेस्टी। ये लो आंटी पैसे रख लो। अरे बेटा अपने छुट्टे तो लेके चली जाओ, आप रख लो, ये बहुत अच्छी है। हाँ शुक्रिया बेटा, तुम बहुत अच्छी लड़की हो।